ऑलराइट गाइस, तो यार दिवाली आने वाली है और गाइस मैं आपको बता दूं आज की इस वीडियो के अंदर मैं आपको ऐसा खतरनाक पटाखा दिखाने वाला हूं गाइस, जो कि गाइस देखने के बाद भी आप यही बोलोगे वाओ ब्यूटीफुल। तो गाइस यार जब हम नॉर्मली एक पटाखे को जलाते हैं तो गाइस उसमें से जो साउंड निकलती है वो गाइस काफी ज्यादा यूनिक होती है और गाइस काफी ज्यादा अमेजिंग होती है। तो गाइस ये मेरे दिमाग में ये कीड़ा चलने लगा कि हम एक ही पटाखे की मदद से हम डबल साउंड इफेक्ट निकाल सकते हैं कि नहीं निकाल सकते हैं। तो गाइस यार काफी दिन रिसर्च करने के बाद ढूंढने के बाद मैंने बना लिया फाइनली 2x साउंड इफेक्ट क्रैकर। जी हाँ गाइस, तो गाइस यार पेश है अब आपके सामने 2x साउंड इफेक्ट क्रैकर। तो गाइस यही है वो पटाखा जो कि गाइस डबल साउंड निकालता है। जी हाँ गाइस, तो गाइस इसका जो आउटर लेयर है गाइस वो मैंने मैच बॉक्स की मदद से बनाया है और गाइस मैंने इसके सेंटर में एक बिजली बम लगा दिया है जो कि गाइस काफी ज्यादा पावरफुल है। और गाइस मैंने इसके बीच में जो कि खाली स्पेस जो बचा हुआ था गाइस उसके अंदर मैंने पेपर, एल्युमिनियम फोil और भी कई चीजें लगा दी है। तो गाइस आपसे एक ही बात करनी है, आप बस इस वीडियो को लाइक कर दो, चैनल पे नए चैनल को सब्सक्राइब कर दो। यार कितनी बार कहूँ, सब्सक्राइब कर दो, ठीक है। तो गाइस चलो इसको फटाफट से टेस्ट करके देखते हैं क्या इसमें से सच में डबल साउंड निकलता है कि नहीं निकलता है। तो गाइस जैसा कि आपने देखा कि ये जो बम है ना गाइस ये डबल साउंड निकालता है और गाइस मैं हैरान हो गया जब ये पटाखा फटा और गाइस सच में इस पटाखे के अंदर से VIP वाला साउंड निकल के आ रहा था। तो गाइस घर पे जरूर से ट्राई करना एक बार। तो गाइस हम मिलते हैं इसके नेक्स्ट वीडियो के अंदर किसी नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।